हेलो दोस्तों, मेरे YouTube चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कंप्यूटर असेंबलिंग की, यानी कि मार्केट से रैम, CPU, मदरबोर्ड, हार्ड डिस्क और कैबिनेट खरीदकर हम घर पर ही कंप्यूटर कैसे असेंबल कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज जो PC हम बनाने वाले हैं उसमें हम i3 थर्ड जनरेशन प्रोसेसर यूज़ करेंगे, 8 GB रैम, जेब्रोनिक्स का H61 मदरबोर्ड, जेब्रोनिक्स का CPU फैन और कंसिस्टेंट की 500 GB हार्ड डिस्क यूज़ करेंगे। तो दोस्तों, ये जो PC हम आज बनाएंगे ये एक नॉर्मल बजट का PC है और आगे वीडियो में आपको बताऊंगा कि इसकी एक्चुअल कॉस्ट क्या आने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हमने क्या करना है कि मदरबोर्ड पे रैम, CPU और CPU फैन। तो दोस्तों, ये है जेब्रोनिक्स H61। अब जो बोर्ड मार्केट में दोस्तों आ रहे हैं काफ़ी साइज इनका छोटा हो गया है और इस बोर्ड की दोस्तों खासियत ये है कि इस पे NVMe स्लॉट दिया गया है। ये देखो। तो चलिए सबसे पहले इस पर प्रोसेसर लगाते हैं, यानी कि सबसे पहले ये प्रोसेसर लगाना है। सॉकेट खोलने के बाद ये जो आप इसका कवर है इसको ऐसे उतार लेना है। दोस्तों, ये है प्रोसेसर i3। तो दोस्तों, ये है i3 थर्ड जनरेशन प्रोसेसर जो कि 1 साल की वारंटी के साथ आता है। सबसे पहले इसको सॉकेट में लगाएंगे। तो सॉकेट में लगाने से पहले आपने देखना है कि इसमें साइड में 2 कट बने हैं। ऐसे ही कट ये सॉकेट में भी बने होंगे, तो उसको मैच करके आपस में इसको ऐसे लगाना है। ऐसे और सॉकेट को बंद कर देना है। अब दोस्तों, इसके ऊपर हमने CPU पेस्ट लगाना है। अब दोस्तों लगाना है CPU फैन। दोस्तों, CPU फैन भी जेब्रोनिक्स का ही हम यूज़ कर रहे हैं। तो बड़े ही ध्यान से ये जो 4 इसकी जो टांगे हैं यानी कि क्लिप हैं, इनको इन चारों होलों में बिठाना है। होल के ऊपर रख के उसको ऐसे प्रेस कर देना है, लॉक हो जाएगी। तो ऐसे 4 लेग्स को बिठा के इनको पेचकस से ऐसे टाइट कर देना है, इस तरीके से। ऐसे चारों को ऐसे घुमा देना है दबा के। तो दोस्तों, ये CPU फैन टाइट हो गया। अब इसके कनेक्शन कर देंगे। तार अगर ज़्यादा लंबी है तो इसको थोड़ा ऐसे फोल्ड कर देंगे। ये है CPU कनेक्टर, इसको यहाँ पे कनेक्ट कर देंगे। तो दोस्तों, ये हमारा CPU फैन लग गया। अब हमने क्या करना है कि रैम को भी कनेक्ट करना है। यह है दोस्तों 8 GB रैम DDR3। इसको भी लगाने से पहले आप देखेंगे इसमें ये कट बना हुआ है, ऐसा ही कट एक
रैम स्लॉट में होगा, तो उसको आपस में मैच करके इसको लगाना है। तो दोस्तों मदरबोर्ड में हमने रैम लगा दी, सीपीयू लगा दी और सीपीयू फैन लगा दिया। अब हमने क्या करना है, इसको कैबिनेट में फिट करना है। तो दोस्तों ये है कैबिनेट, एक छोटे सा ही कैबिनेट है क्योंकि मदरबोर्ड भी छोटा है, तो कैबिनेट भी हम छोटी यूज़ कर रहे हैं। इसका ये कवर खोल लेंगे साइड वाला, अब इसमें हम मदरबोर्ड को फिट करेंगे। सबसे पहले ये जो केबल है इनको बाहर की तरफ कर देंगे। पावर सप्लाई केबल है इनको भी बाहर कर देंगे ऐसे। तो दोस्तों उसके बाद हम क्या करेंगे, ये जो मदरबोर्ड के साथ में एक बैक साइड वाली एक पत्ती आती है, इसको लगाएंगे। इस पत्ती में ये कवर है एक्स्ट्रा, इसको तोड़ देंगे क्योंकि यहाँ पे लाइन वगैरह लगता है। ये वाला है, इसको भी खोल देंगे। तो यहाँ पे यूएसबी पोर्ट लगने हैं, इसको भी निकाल देंगे। उसको यहाँ कैबिनेट में यहाँ पिछली साइड लगाएंगे, यहाँ इतनी जगह बनी हुई है। अब दोस्तों हमें क्या करना है, कैबिनेट के साथ में दोस्तों स्क्रू आते हैं जो मदरबोर्ड में लगते हैं, हार्ड डिस्क में लगते हैं, और यहाँ पे हम ये मदरबोर्ड को टाइट करते हैं वहाँ पे ये लगते हैं। इसको खोल लेंगे। सबसे पहले दोस्तों ये जो पित्तल की जो बेस है, यानी इसके ऊपर मदरबोर्ड को हम कसते हैं, इनको लगाना है। तो एक एक करके इनको यहाँ कस देंगे। तो दोस्तों ये चारों पेज टाइट हो गए, 1 2 3 4। अब हमने इसके ऊपर मदरबोर्ड को टाइट करना है। मदरबोर्ड को आराम से इसमें ऐसे रखेंगे। और ये वाले जो 4 पेज हैं छोटे वाले, इससे हम मदरबोर्ड को टाइट कर देंगे। अब दोस्तों क्या करना है, सबसे पहले
पावर सप्लाई के कनेक्शन करेंगे। सबसे पहले ये 24 पिन कनेक्टर है, इसको यहाँ पे कनेक्ट कर देंगे। इसकी साइड में लॉक बना हुआ है, इसको देख के लगाएंगे। इसके बाद दोस्तों ये 4 पिन कनेक्टर जो CPU के को सप्लाई देता है, इसको लगाएंगे। इसका कनेक्टर यहाँ पर है। अब दोस्तों हार्ड डिस्क को कनेक्ट करेंगे। ये दोस्तों 500 GB हार्ड डिस्क है कंसिस्टेंट की, 2 साल की वारंटी के साथ आती है। इसको खोल लेंगे। कंसिस्टेंट 500 GB, विद 2 year वारंटी। इसको दोस्तों यहाँ नीचे की साइड में टाइट करना है, क्योंकि अब जो कैबिनेट आ रही है उनमें इसको नीचे की साइड इसका ऑप्शन दिया गया है हार्ड डिस्क का। इसको ऐसे रखेंगे। एक हार्ड डिस्क वाला पेज लेके ऐसा वाला यहाँ पे टाइट कर देंगे। इस तरीके से। अब इसके बाद हार्ड डिस्क को पावर देंगे। ये कनेक्टर आप ये देख के लगाएंगे इसको हार्ड डिस्क के नीचे। इसके बाद जो SATA केबल कनेक्ट करेंगे हार्ड डिस्क की। ये 4 पोर्ट है, चारों में से किसी में भी लगा सकते हैं। इसमें लगा देते हैं और इसका जो दूसरा एंड है उसको हार्ड डिस्क में लगा देंगे। इसको कट को देख के लगाना है दोस्तों, ये ध्यान रखना है, नहीं लगेगी नहीं। इसको अच्छी तरह टाइट कर देना है। इसके बाद दोस्तों क्या करना है हमें, ये जो USB और फ्रंट ऑडियो का कनेक्शन है, फ्रंट पैनल, उसको करना है। ये है ऑडियो, ये है USB। तो USB कनेक्शन इसका दोस्तों बोर्ड पे यहाँ पर है, यहाँ इसको कर देंगे। और यहाँ पर है ऑडियो करके इसको कनेक्ट कर देंगे।
अगर ये ऑडियो और यूएसबी का कनेक्शन हम नहीं करेंगे तो हमारा जो फ्रंट का जो यूएसबी है या ऑडियो है वो काम नहीं करेगा। तो ये लगा दिया। इसके बाद दोस्तों हमने क्या करना है, इसके जो फ्रंट पैनल है यानी कि पावर ऑन बटन, रीसेट बटन और हार्ड डिस्क, इनको कनेक्ट करना है। तो सबसे पहले है पावर सॉफ्टवेयर, यानी कि जब इसको हम ऑन करते हैं तो ये इस कनेक्टर को हम यहाँ लगा देंगे, ये इसमें बना हुआ है। पावर बटन के साथ में नीचे 2 कनेक्टर हैं, ये हैं रीसेट बटन के। उसके बाद ये है हार्ड डिस्क एलईडी। रीसेट बटन के साथ में जो वो है हार्ड डिस्क एलईडी। उसके बाद है दोस्तों पावर ऑन बटन, नहीं पावर ऑन एलईडी। तो दोस्तों यहाँ हमारे सारे कनेक्शन हो गए। तो दोस्तों ये जो पीसी है ये हमारा मात्र 8000 में तैयार हुआ है। बड़ा ही लो बजट और नॉर्मल रेंज का पीसी है और i3 3rd जनरेशन है। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इसमें विंडो कैसे इंस्टॉल करनी है और हार्ड डिस्क के पार्टीशन कैसे करने हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे। धन्यवाद।